बीजपुर रेलवे ट्रैक पर करौंटी में मिला युवक का रक्त रंजित शव। मालगाड़ी की चपेट में आने से हुई मौत। शिनाख्ती में जुटी कोतवाली पुलिस। एनटीपीसी रेहंग नगर की ओर जाने वाली रेलवे ट्रैक पर गुरुवार सुबह युवक का खून से लथपथ शव पाए जाने से सनसनी फैल गई। घटना की खबर लगते ही टीआई मनीष त्रिपाठी के नेतृत्व में पहुंची पुलिस टीम ने शव का पंचनामा तैयार कर जिला चिकित्सालय में शव परीक्षण हेतु भेजा है। पुलिस ने बताया कि मृत युवक का कोई पहचान नहीं हो पाया है, न ही मौके पर कोई पहचान पत्र मिला है। मृतक के फोटो से पहचान कराने में पुलिस जुटी हुई है। IN7 न्यूज के लिए सिंगरौली से श्री मान सिंह चंदेल की रिपोर्ट।